चलो दोस्तों, ये देखिए क्या शानदार व्यूज हैं और ठंडी ठंडी हवा। रास्ते में हमें शिवा शंभू के रूप में ये बड़ा सा सांप मिला। बीच रास्ते का ये सुंदर मंदिर देखकर दिल खुश हो गया। पहाड़ों का ये नेचुरल शुद्ध पानी पीकर मजा ही आ गया। थोड़ा ब्रेक लिया कन्वर भोजनालय पर और बढ़िया खाना खाया। इन हसीन वादियों में घूमने का एक अलग ही सुकून है ना? ट्रिप खत्म हो रही है पर यादें हमेशा साथ रहेंगी।